अब जो फिल्म है वो रॉबरी से एक कदम आगे जाती है, क्योंकि यहाँ रॉबरी प्लान कर रहे हैं खुद पुलिस वाले। नंबर 2 पर है 999। इस फिल्म का टाइटल ही एक पुलिस कोड है 999, जो तब यूज होता है जब कोई ऑफिसर डाउन हो जाए, और यही कोड बनता है एक डेडली डिस्ट्रैक्शन। कहानी है एक ग्रुप ऑफ करप्ट कॉप्स की जो अंडरवर्ल्ड के लिए काम कर रहे हैं और एक इम्पॉसिबल रॉबरी के लिए प्लान बनाते हैं। एक नया आइडिया, एक ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर को मारकर अटेंशन डाइवर्ट करो और दूसरी साइड रॉबरी कंप्लीट। स्टार कास्ट भी जबरदस्त है। केसी एफ्लेक, एंथनी मैकी, चिवेटेल एजियोफोर और एटमॉस्फेयर एकदम ग्रिटी, इंटेंस और अनप्रेडिक्टेबल। ये फिल्म स्लो नहीं है, यहाँ हर 10 मिनट में कुछ ना कुछ बड़ा एक्सप्लोड करता है और ट्विस्ट ऐसे आते हैं जो आपको एज पे बिठा देते हैं। IMDb रेटिंग थोड़ी मिक्स्ड मिली है, लेकिन भाई जो लोग डार्क, ब्रूटल और टेंशन फिल्ड थ्रिलर्स पसंद करते हैं, 999 उनके लिए एक फुल पैसा वसूल राइड है।